नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सभी। पता है, लोग या तो एक्सट्रोवर्ट होते हैं या तो इंट्रोवर्ट होते हैं, पर मैं इन दोनों में से कुछ भी नहीं हूँ। मैं कुछ अलग ही वर्ड हूँ, क्योंकि ये मेरे मूड पे डिपेंड है। मैं ग्रुप में अच्छे से डांस तो कर लेती हूँ, बट अगर मुझसे कोई बात करने आए तो मुझसे वो नहीं हो पाता है। और अगर हम मान लो किसी से डायरेक्टली बात भी कर लेते हैं, तो उसी इंसान से फ़ोन पे बात करने में मानो मुझे मौत आती है। और आई कांटेक्ट तो मैं ऐसे अवॉइड करती हूँ जैसे कि सामने वाले को आई फ्लू हो। खैर, ये तो हुई मेरी बात। आप कमेंट बॉक्स में बताओ कि आप एक्सट्रोवर्ट हो या इंट्रोवर्ट। तब तक के लिए गुड बाय। कल मिलते हैं एक न्यू ड्राइंग के साथ। लव यू।